दोस्तों बीजेपी के नेता अब सिर्फ नेता नहीं, वो खुले साड़ बन चुके हैं। क्यों? अब आप सोच रहे हैं कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो आप ये वीडियो देखिए। ये वीडियो कानपुर की है, जहाँ एक युवक ने रामलीला में पैसे न उड़ाने के लिए मना करता है। नेताजी गुस्से में आकर के पिस्टल निकाल देते हैं। अब छोटी सी बात के लिए पिस्टल निकालना कोई कैसे निकाल सकता है? हाँ, इसलिए निकाल सकता है क्योंकि ये बीजेपी के आदमी है, सदस्य है। वैसे आजकल बीजेपी के सदस्य रंगदारी कर रहे हैं, लेकिन अब इस पे कार्रवाई भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये बीजेपी के सदस्य है। लेकिन दोस्तों, इस पे आपकी क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताएं।